चाय इज एट द हार्ट ऑफ एवरी कॉन्वर्सेशन इन इंडिया एंड इन इलेक्शन सीजन एट द हार्ट ऑफ एवरी पोलिटिकल डिबेट. We are bringing you again our special series Chai Stop. Here every night we go to a different dhaba, this week in Delhi, but next week we'll be in a different city as well to bring you the views of the people on a burning political issue of the day, but over a cup of tea always. We bring in this segment not the voices of any political party, not the Congress, not the BJP, not the Aam Aadmi Party, not anyone, but just the voices of the people. In this segment, we're exploring the controversial statement by Congress leader Janardan Dwivedi, who's calling for an end to caste-based reservations. Is this just a googly? Or has he, in fact, started a brand new debate, one that politicians may have to address seriously? That's coming up on Chai Stop today. So today on the Chai Stop, we're asking whether Janardan Dwivedi's proposal that caste-based reservations should actually be brought to a stop and economic criteria would be much more useful is something that can ever take off. Is this just a googly from the Congress to change the topic of debate? Has Janardan Dwivedi set the cat among the pigeons? Well, his own party is already distancing themselves from his remarks, saying it's his personal opinion. But what do people think at this dhaba in the heart of Delhi? Let's start with this young gentleman here. आपको क्या लगता है ये जो द्विवेदी साहब की एक स्टेटमेंट आई है कि राहुल गांधी को इसमें लीड लेना चाहिए कि कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन बंद हो जाए, आप क्या कहेंगे? बिल्कुल सही आइडिया है. कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन 60 ईयर्स से चल रहा है, लेकिन उसका जो इफेक्ट होना चाहिए वो एक्चुअली नहीं हो पाया है, इसलिए हम लोग इसको लगातार प्रमोट कर रहे हैं. इसका मतलब ये है कि जो टारगेट था कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन इम्प्लीमेंट करने का कि डाउन ट्रोडेंट जो हैं इनिशियली उनको अपलिफ्ट किया जाए, लेकिन वो हो नहीं पाया है. तो इसका मतलब कहीं ना कहीं ये कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन एक फेलियर है. लेकिन आपको लगता है कि बदल सकती है? अब जो अभी के मौजूदा हालात में क्या है कि माइट इज राइट, जिनके पास ज्यादा नंबर है, चूंकि अब अपर कास्ट में बहुत ही लिमिटेड कास्ट इंक्लूड है और सारे की सारी जातियां जो है वो एससी एसटी और ओबीसी में आ चुकी हैं, तो उनके पास नंबर ज्यादा है. और डेमोक्रेसी में कहा गया है कि यहाँ बंदों के सर गिने जाते हैं, तौले नहीं जाते. तो आपका कहना है कि ये कभी बदल नहीं सकता है, न्यूमेरिकल आर्ग्यूमेंट भी है, लेकिन देयर इज आल्सो अ लार्जर क्वेश्चन कि ये बदलना चाहिए, बिकॉज देयर इज आल्सो द पॉइंट बीइंग मेड अबाउट हिस्टोरिक इनइक्वालिटी. देयर आर आल्सो पीपल हु हैव बीन सबजुकेटेड फॉर डेकेड्स बिकॉज ऑफ देयर कास्ट. व्हाट डू यू थिंक, आपका क्या ख्याल है? I think the point raised by sir is extremely valid, but I don't think it will be applicable because aaj hamari jo country ki situation hai, there is a lot of money in the country, but wo on paper nahi hai. Log paise apne chupate hain. Aaj ek parathe wala jo OBC ke under aata hai, he might be a millionaire. Uske paas Noida ya Delhi mein flats ho sakte hain. Wahi main ek acche college mein pad raha hu, I'm struggling for it. So the thought is very good, but I don't think it's practically applicable. So none of you seem to think it is, that the thought is going to be implemented, but the voices we've heard so far think it should be implemented. यहाँ से यहाँ क्या ऐसे भी लोग हैं जो जिनको लगता है कि जो कास्ट के ऊपर रिजर्वेशन है वो रहनी चाहिए? आप में से कोई मानता है कि रहनी चाहिए? आप क्या कहेंगे? किस बारे में पूछा आपने? कि कास्ट के बेसिस पे जो रिजर्वेशन है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मैं कहता हूँ इसके रिजर्वेशन को पूरा खत्म करना चाहिए, क्योंकि जब हिंदुस्तान एक है, समानता का अधिकार है, उसके बावजूद भी हमें अभी भी अंग्रेजों, जो हिंदुस्तान पहले टुकड़े में था आज भी टुकड़ों में बढ़ता चला जा रहा है, और फिर वो एक कस्म का चल रही है, आपस में झगड़ा बढ़ रहा है, रंजिशें बढ़ रही हैं. ये आरक्षण बिल्कुल खत्म करना चाहिए, सभी को समानता का अधिकार है, तो सभी अपने बल पे उठें और अपने बल पे जीते. अच्छा, मैं यहाँ लोगों से पूछना चाहूंगी, anyone here who thinks that there is a good reason to keep रिजर्वेशन इंटैक्ट, आधे पीपल हु फील कि रिजर्वेशन रहनी चाहिए, जो जात के बेसिस पे रिजर्वेशन है वो कोई, बहुत से लोगों ने बोला नहीं रहनी चाहिए, आपको लगता है रहनी चाहिए? मैम, मुझे लगता है कि शहरों में तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन गाँव में अभी भी कास्टिज्म है वहाँ पर. हाँ. तो गाँव में जो है होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आज भी जो पढ़े लिखे लोग हैं, अधिक नीचे तबके के लोग हैं, तो उनको और रिस्पेक्ट नहीं दिया जाता है
जिसके इंटाइटल्ड है वो। मुझे अच्छा लगा कि आपने ये बात रेस की, क्योंकि आपने कहा कि शहरों में कास्टिज्म खत्म हो गई है, लेकिन आज भी शहरों में इंटरकास्ट मैरिजेस को लेकर झगड़ा होता है। आज भी शहरों में बहुत से लोगों के किचन्स में, जो उनके घर में सफाई करते हैं, उनके लिए अलग ग्लास रखा जाता है। तो आप क्या मान सकते हैं कि शहरों में कास्टिज्म खत्म हो गई है और इसी सोशल डिस्क्रिमिनेशन को लेकर कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन शुरू हुई थी? हाँ मैम, शहरों में तो खत्म हो रहा है, यहाँ कोई कास्ट नहीं पूछता है किसी से। आपको लगता है नहीं पूछते? नहीं मैम, नहीं, यहाँ नहीं पूछा जाता है। हाँ। लेकिन गाँव में अभी भी है, मैंने देखा है। We in India, casteism ke baare mein. Oh yeah madam, I'm telling that. First of all, we should abolish the surname of everybody in India. Haan. There should be only some Ajay, Vijay like. Taki caste pata hi na lage. So they cannot recognize from their surname. So that process will definitely eradicate it. It will help in eradicating it. आप भी इससे सहमत? जी, of course no. सहमत इसलिए रहना चाहते हैं, जो अपर लेवल के लोग हैं, ये कुछ ऐसा हद तक हो गया है रिजर्वेशन कर खासकर, कि हम यदि आगे साइलेंट मोड कर दें तो हो सकता है रिजर्वेशन में या लोग ये समझे कि ये बड़े कास्ट के हैं, ये ना समझे, इसलिए लोग साइलेंट रखना चाहते हैं, अपने नाम के आगे वो अपना सरनेम नहीं लगाना चाहते। बट आई वांट टू एक्सप्लोर दिस थॉट अ लिटिल मोर, वन मिनट, आई वांट टू एक्सप्लोर दिस थॉट अ लिटिल मोर अबाउट कास्टिज्म, अबाउट सोशल डिस्क्रिमिनेशन। आई सॉ यू नॉडिंग इन अग्रीमेंट व्हेन आई स्पोक अबाउट हाउ सोशल डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट व्हाट हैव बीन कॉल्ड द सप्रेस्ड कास्ट स्टिल एग्जिस्ट। एंड यू नो अ लॉट ऑफ दलित एक्टिविस्ट फॉर एग्जांपल से दैट अपर कास्ट पीपल कैन नेवर इवन इमेजिन व्हाट इट्स लाइक टू बी अ सप्रेस्ड कास्ट, एंड दैट्स व्हाई यू नीड रिजर्वेशन टू ब्रिंग देम टू एन इक्वल फुटिंग। व्हाट वुड यू से? No, I think we are limiting the society by reservation. Reservation, I think it shouldn't be there. And the Janardhan Dwivedi has given a good advice. He has raised a good statement, but the call is going to be Rahul Gandhi's. But you said reservation should not be there. So would you extend that to no reservation for women either? Also, yes. You yes. don't want. We are no less than anyone. Okay, I'm hearing a lot of voices against reservation. I'm just wondering if anyone actually supports. Is there anyone? Raise your hand if you support. नहीं, आप तो खिलाफ बोल चुके हैं. Raise your hand if you support reservation. You spoke against it. Do you support it? Yes. रिजर्वेशन होना चाहिए, बट उस तरीके से नहीं जिस तरीके से इम्प्लीमेंट आजकल किया जाता है। जनार्दन जी ने जो कहा वो सही है, लेकिन उनके पार्टी के लोग उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि रिजर्वेशन जब अब दिया जाता है तो कास्ट देखते हैं, कास्ट देख के रिजर्वेशन किस बात का? जो आदमी हायर सोसाइटी में रहता है वो भी नकली ओबीसी का सर्टिफिकेट बनाकर रिजर्वेशन ले सकता है, तो ये गलत है। रिजर्वेशन होना चाहिए, लेकिन उसके लिए जो इम्प्लीमेंटेशन का मेथड है वो हमें चेंज करना। आप कह रहे हैं कि प्रिंसिपल सही है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन बहुत खराब है। इम्प्लीमेंटेशन सही हो जाए तो ये बहुत सही तरीका है लोगों को आगे बढ़ाने का। आपको प्रिंसिपल सही क्यों लगता है? प्रिंसिपल मुझे इसलिए सही लगता है क्योंकि जो लोग पिछड़े हैं, जो लोग सही में पिछड़े हैं, उनको आगे लाने का क्या तरीका हो सकता है? उनको आगे लाने का ये तरीका है कि उनको ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिले। वो तभी मिलेगी जब उनको सही तरीके दिखाए जाएंगे, उनको एक स्पेशल तरीका बताया जाएगा अलग से, तो वो हो सकता है। लेकिन आप किसी अमीर को ओबीसी का नकली सर्टिफिकेट देके एक सीट वो दे दे जो गरीब के लिए बनी थी, तो वो इम्प्लीमेंटेशन गलत हो जाती है। आपके लिए यहाँ चाय आ रही है, आपसे भी पूछती हूँ, आपको लगता है कि जात पात जो है वो अभी भी जिंदा है? जात पात आपको लगता है जिंदा है? अभी भी है बहुत सारे जगह। आपको लगता है जिंदा है? यहाँ पे बात की गई कि शहरों में जिंदा नहीं है, आपको क्या लगता है? नहीं है अभी भी। कभी आपने महसूस किया? किया है, हमने बहुत जगह ऐसे होते हैं महसूस करने पड़ते हैं। तो आप कहते हैं अभी भी जात पात है, विच इज द पॉइंट दैट दिस इज समबडी हु इज अ टी वेंडर हियर इन द हार्ट ऑफ द कैपिटल एंड ही इज स्टिल सेइंग दैट कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इज अलाइव। I just want to ask any of you, you wanted to come in with your yes, thoughts. Ma'am. Yes, ma'am. Casteism, ma'am, बढ़ता जा रहा है, ma'am, जिसकी वजह से, ma'am, देखिए, ma'am, हर society के लोग हैं, ma'am. Ma'am, बड़े हैं, ma'am, छोटे भी हैं. तो, ma'am, एक, ma'am, हम लोग कहते हैं कि हर कोई बराबरी का है. Ma'am, तब भी, ma'am, casteism, ma'am, बढ़ता जा रहा है. General वाले, ma'am, pissed off होते जा रहे हैं, ma'am. Ma'am, उनका फिर क्या है, ma'am? Ma'am, फिर सबसे बड़ी बात ये है, जिनके खिलाफ discrimination है, उनका क्या होगा? मैम वो तो मैम उनको बढ़ना पड़ेगा मैम। अगर जनरल कोटा भी है तो वो भी अपने हिसाब से मैम बढ़ने की कोशिश कर रहा है, तो आप अपने कैलिबर से बढ़ो, ना कि किसी कोटे से बढ़ो मैम। ओके, लेट्स कम दिस साइड। आप में से कोई ऐसे हैं जो जिनको लगता है कि रिजर्वेशन जो है वो जात के बेसिस पे जो है वो होनी चाहिए? आई डू एनी ऑफ यू फील, आप क्या कहेंगे सर? जी, कास्ट के मामला में जो है मेरा कहना यह है कि कास्ट का लेकर के बहुत ही अजीब मामला हो गया जी। ये कास्ट के हिसाब से जो है ये रिजर्वेशन हो जा रहा है और नेता लोग अपना मतलब रोटी सेक रहे हैं। कास्ट के मामला में नहीं होना चाहिए, हम हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तानी रहे, ये कास्ट का मामला जो सही नहीं। तो आप कह रहे लोगों को बांटना नहीं चाहिए? हाँ, लोगों को बांटना नहीं चाहिए। ये कास्ट के ऊपर जो बांटते हैं लोग,
कि इसमें बट जाए ये हमारा कास्ट है, ये हमारा कास्ट है, ये हमारा कास्ट है, इस पर नहीं बटना चाहिए, हम हिंदुस्तानी है एक। अच्छा, जो लोग कहते हैं कि जैसे दलित लोगों के खिलाफ बरसों से ही डिस्क्रिमिनेशन हो जा रही है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे उनको? उनको कुछ भी तो, कुछ तो चाहिए टूल इक्वल फुटिंग पे लाने के लिए। नहीं नहीं, तो उसके लिए ये कास्ट का लेकर के लाना ये सही नहीं है। हम मतलब कि जो है ये देश हमारा है तो उसके हिसाब से मतलब कि काम करना है और इसके हिसाब से मतलब कि एक करना है। तो ना धर्म ना जाति पे बांटा जाए? नहीं नहीं, धर्म ना जाति पे तो बांटना ही नहीं चाहिए, हम हिंदुस्तानी हिंदुस्तान के तरह हैं। बहुत जल्दी से बताइए सोल्यूशन। इसका सोल्यूशन ये है कि जो भी अभी रिजर्वेशन लेना चाह रहे हैं, लेने के लिए जिनको अभी प्रिस्क्राइब किया गया है, उनको मुफ्त शिक्षा दी जाए जहाँ तक वो पढ़ना चाहते हैं, उसके बाद उनको इक्वल फुटिंग पे वो आ चुके हैं। अगर उसके बाद भी वो मेरिट से क्वालिफाई नहीं कर पा रहे एग्जाम, तो ये उनकी गलती है। उनको अगर फ्री में मुफ्त शिक्षा उसी लेवल, लेकिन फ्री एजुकेशन फॉर ऑल, फ्री फॉर दोस हु आर इंपॉवरिश्ड और बैकफुटेड, बिल्कुल दोस हु आर डाउन ट्रेडन, ट्रीटेड एज डाउन ट्रेडन, दे शुड बी गिवन फ्री एजुकेशन अप टू हायर सेकेंडरी और इवन ग्रेजुएशन लेवल। वेल, इफ यू स्लाइस अर्बन ओपिनियन एट अ रैंडम सैंपल एज वी हैव डन हियर एट दिस ढाबा, then the opinion you largely get is against caste-based reservations. But the fact of the matter is that a number of people seem to think that the principle is a good thing, but the implementation has been poor and it is a largely politicized issue. Of course, this is a discourse where a random sample may not give you voices of different castes, and those of castes who have long been suppressed have argued that every debate on caste reservation tends to throw up the opinion of the upper caste and the privileged more than those who have really been downtrodden. But for now, Janardhan Dwivedi's statement finds resonance in urban pockets but may never be implemented by mainstream politicians. On Chai Stop today, we're saying goodbye. We'll see you tomorrow night with another Chai Stop and another political debate.